हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप कुछ इस तरह का कंटेंट बनाते हो जिसमें आपको फनी साउंड इफेक्ट का यूज करना होता है, ये कुछ कॉमेडी टाइप का वीडियो बनाते हो, चाहे आप वीडियो को इंस्टाग्राम पे अपलोड करते हो, फेसबुक पे अपलोड करते हो या फिर यूट्यूब पे हो, तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि वीडियो में फनी साउंड इफेक्ट का यूज कितना जरूरी होता है। अगर आप कुछ इस तरह की वीडियो बनाते हो तो उसमें आपको फनी साउंड इफेक्ट का यूज करना ही होता है। लेकिन अगर वही फनी साउंड इफेक्ट आप गलत जगह से डाउनलोड कर लेते हो और अगर अपने वीडियो में एडिट करते वक्त उसको लगा लेते हो, तो दोस्तों आप पर कॉपीराइट क्लेम, कॉपीराइट स्ट्राइक आने का डर लगा रहता है। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिसमें आप फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री, बिल्कुल कॉपीराइट फ्री। आपको यहाँ पर फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो और जो भी ट्रेंडिंग में चल रहे हैं और जिस तरह का भी साउंड आपको चाहिए होता है वो सारा वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। अगर आप मेरे वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि इस तरह के कंटेंट मैं अपने चैनल पर लेके आता रहता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने मोबाइल का स्क्रीन यहाँ पर ऑन कर लेता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले आपको गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है और गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली लिखना है माई इंस्टेंट, लिख के आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। माई इंस्टेंट लिखकर आप जैसे यहाँ पर सर्च करोगे तो दोस्तों आपको दिख रहा है एक वेबसाइट आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगी। ये वेबसाइट आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर इसी को आपको यहाँ पर ओपन करना है। जैसे मैं इसको ओपन करूँगा, यहाँ पर आपको कुछ बटन्स नज़र आ जाएंगे दोस्तों। ये साउंड बार आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा। ये बटन्स आपको जो नज़र आ रहे हैं दोस्तों, यही एक साउंड इफेक्ट है। तो दोस्तों, आपको किस चीज़ से रिलेटेड साउंड चाहिए, आपको ये पता करने के लिए सब यहाँ पर आपको 3 डॉट नज़र आ रहे होंगे, तो यहाँ पर इसको क्लिक करना है। जैसे मैं इसको ओपन करूँगा, यहाँ पर कैटेगरी लिखा हुआ है, तो कैटेगरी को मैं जैसे ओपन करूँगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों मेम्स। अगर आपको मेम से रिलेटेड साउंड इफेक्ट चाहिए तो मेम से रिलेटेड आपको मिल जाएंगे। गेम से रिलेटेड चाहिए तो वो आपको मिल जाएंगे। मूवी से रिलेटेड चाहिए तो वो आपको मिल जाएंगे। म्यूजिक, पॉलिटिक्स, प्रैंक्स, रिएक्शन, साउंड इफेक्ट, स्पोर्ट, टेलीविजन, टिकटॉक, ट्रेंड, वायरल और व्हाट्सएप से रिलेटेड आपको अगर यहाँ पर साउंड इफेक्ट चाहिए तो वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और दोस्तों, टाइम टू टाइम यहाँ पर नए नए साउंड इफेक्ट ऑटोमेटिकली अपडेट होते रहते हैं। तो यहाँ पर आपको ट्रेंडिंग के वाले जितने भी साउंड इफेक्ट है वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको मेम से रिलेटेड साउंड इफेक्ट चाहिए तो आपको यहाँ पर मेम कैटेगरी को सिलेक्ट करना होगा। जैसे आप मेम कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे तो सारे साउंड जितने भी यहाँ पर होंगे वो सारे आपके सामने इस तरह से आ जाएंगे। तो जैसे मैं कुछ साउंड आपको यहाँ पर चला के दिखा देता हूँ। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। खत्म। कौन है? रुको। तो दोस्तों, कुछ साउंड है जिसका आवाज़ मैंने आपको यहाँ पर सुना दिया है। तो दोस्तों, यहाँ पर ये बहुत सारे साउंड आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अब दोस्तों, यहाँ पर इसको आप किस तरह से डाउनलोड कर सकते हो। आपको दोस्तों जो भी आपको यहाँ पर साउंड पसंद आ रहा है वो आपको उसका नाम, जो आपको यहाँ पर नाम लिख रहा है, इसी को नाम पर आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। ये जो नाम दिखा रही है यहाँ पर इसको ओपन करना है नाम पर क्लिक करके। जैसे हम नाम पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों कुछ इस तरह का पेज खुल जाएगा और यहाँ पर दोस्तों सिंपली आप देख रहे होंगे यहाँ पर लिखा हुआ है डाउनलोड MP3। डाउनलोड MP3 पर आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है और ये डाउनलोड होके कंप्लीट हो गया है। तो मैं इसका आवाज़ आपको यहाँ पर सुना देता हूँ। ये दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड हो गया था। तो दोस्तों, ये था प्रोसेस जो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। आप किस तरह से फनी साउंड इफेक्ट का यूज यहाँ से कर सकते हो। यहाँ से किसी भी साउंड को आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों, यहाँ पर जितने भी साउंड अवेलेबल है वो सारे कॉपीराइट फ्री है। आपको किसी प्रकार का कोई भी कॉपीराइट इशू यहाँ पर आने वाला नहीं है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत भूलना, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है और अगर आप ऐसे स्किप करके चले जाओगे तो हमारे मोटिवेशन में बहुत फर्क करता है। क्योंकि दोस्तों, अगर आप वीडियो को लाइक कर देते हो ना तो हमारे मोटिवेशन बना रहता है। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।